बंगाल से एक बार फिर से हमारे साथ जुड़ गए हैं मोहम्मद हुसैन जी, स्वागत है आपका। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। बताइए आपका सवाल क्या है? हमारा सवाल है, हमारा एक लड़का है 35-36 साल उम्र। हाँ, वो उसका खांसी के तो कोई चेक करते हैं तो कुछ नहीं है, लेकिन खांसी होते ही रहता है। वो कम हो जाता है तो कुछ दिन के बाद फिर खांसना शुरू कर देता है। हम एक दिन सुने थे कि आपका ये मौजूद शहर के हाँ बताए थे हकीम साहब। हाँ, तो क्या वो हम आपके वहाँ से मंगा सकते हैं? यहाँ तो मिलता नहीं है हम लोग के यहाँ। ठीक है, ठीक जी। और देखिए, एक दुनिया भर में एक नुस्खा मशहूर है जिसको माजून आर केयर के नाम से पहचाना जाता है, और ये इस दौर में बड़ा लोगों ने इसको इस्तेमाल किया जहाँ इम्यूनिटी की ज़रूरत पड़ी, हमें ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया को, भारत को ही नहीं पूरी दुनिया को। तो ये बड़ी यूज़ हुई, आजकल बहुत उसकी डिमांड भी है, और ये इम्यूनिटी बढ़ाती है, फेफड़ों को मांझती है। जैसे बर्तन होता रहते हैं ना गंदे खाना बनाने के बाद, तो जब उन्हें साफ़ करते हैं झावे से और फिर वो एकदम नए जैसे होते हैं, ऐसे ही माजून आर केयर है। 1 चम्मच सुबह, 1 चम्मच शाम, गर्म पानी से दें। खट्टी चीज़ों से परहेज़ करें तो कैसी भी इम्यूनिटी कमी हो, फेफड़े की कमी हो, और छींके, खांसी, बलगमी मिजाज, ऐसे लोगों को 5-6 महीने खानी चाहिए ताकि पूरी तरह बीमारी उनके जिस्म से बाहर आ सके।